हेलो डियर पेरेंट्स, मेरा नाम है डॉक्टर रूपाली तिवारी और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक की, जो कि है हैंड फुट माउथ सिंड्रोम। आजकल ओपीडी में बहुत केसेस आ रहे हैं जिसमें बच्चे को पहले इनिशियली 1-2 दिन बुखार आता है, फिर उसके बाद नेक्स्ट डे उसके हथेली पे और सोल्स पे छोटे छोटे पैप्यूल्स आते हैं, दाने आते हैं और फिर 1-2 दिन बाद मुंह में छाले आते हैं जिससे बच्चा खाना नहीं खा पाता है। ये जो है ये मोस्टली वायरल डिसीज़ होती है, ये हैंड फुट माउथ डिसीज़ इसको बोलते हैं। ये कॉक्साकी वायरस या कभी एडिनो वायरस के कारण होती है। ये कम्युनिकेबल डिसीज़ है जो कि फीको ओरल रूट से स्प्रेड होती है। फीको ओरल रूट मतलब कुछ गंदा खाना खा लिया या कुछ गंदा पानी पी लिया, उसकी वजह से होती है। ये एक बच्चे से दूसरे बच्चे पे संक्रमण करवा सकती है। ये मोस्टली 10 साल के बच्चों के अंतर्गत होती है, उससे ज़्यादा के एज में रेयरली ये डिसीज़ पाई जाती है। अब इसमें करना क्या है? सबसे पहले पैनिक नहीं होना है। ये जो डिसीज़ है ये सेल्फ लिमिटिंग है। इसमें सिर्फ अपने को हाइड्रेशन मेंटेन करके रखना है। बुखार के लिए एंटीबायोटिक दे सकते हैं और न्यूट्रिशन अच्छा मेंटेन करके रखना है और उसकी स्किन की इरिटेशन ना हो इसके लिए एक कोई अच्छा सा लोशन यूज़ कर सकते हैं, जैसे वेनूसिया लोशन या अटोल्जिया लोशन वगैरह यूज़ कर सकते हैं। और ज़्यादा कंडीशन ख़राब होने पे अपने पीडियाट्रिक डॉक्टर या अपने आसपास के हॉस्पिटल में कंसल्ट करें। नमस्कार।